आज हम बात करेंगे एमरोक्स एलएस जूनियर सिरप के बारे में। इसका कंपोजिशन लीवोसाल्बुटामोल, एमरोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड एंड गुआनिसिन होता है। इसको ल्यूपोर के द्वारा बनाया जाता है। इसका यूज बलगम वाली खांसी में करते हैं। यह बच्चों के लंग्स में जमी बलगम को पतला करके बाहर निकालने में हेल्प करती है। बच्चों के अस्थमा में इसका यूज करते हैं, या फिर आपके बच्चे की नाक बह रही हो, छींके आ रही हो तथा आंखों से पानी आ रहा हो तो इसका यूज करते हैं। इसको 2.5 ml दिन में 3 बार देते हैं।